एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? होप यू आर फाइन। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंग्लिश का चैप्टर 7 पढ़ेंगे, द विंड। और विंड क्या होता है बच्चों? विंड होती है हवा। विंड होती है हवा, हवा चलती है ना, ऐसे ही द विंड। विंड मतलब हवा। तो ये विंड, द विंड चैप्टर एक पोयम है। तो मैम आपको आज एक पोयम करवाएंगे इंग्लिश की, ठीक है? तो चलो शुरू करते हैं। कम लिटिल लीव्स सेड द विंड वन डे, कम ओवर द मेडोज विद मी एंड प्ले, पुट ऑन योर ड्रेसेस ऑफ रेड एंड गोल्ड, फॉर समर इज कम एंड द डे इज कोल्ड। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों? कम लिटिल सीड लीव्स सेड द विंड वन डे, मतलब विंड ने बोला लीव्स मेरे पास आओ। क्या बोला? विंड ने बोला मेरे पास आओ लीव्स, कम ओवर द मेडोज विद मी एंड प्ले, मतलब ग्रासी फील्ड्स के ऊपर से आओ। कम ओवर द मेडोज मतलब ग्रासी फील्ड्स, हरे भरे खेतों के ऊपर से उड़कर मेरे पास आओ। किसको बोला? लीव्स को। किसने बोला? विंड ने। और मेरे साथ खेलो। क्या बोला? और मेरे साथ खेलो। पुट ऑन योर ड्रेसेस ऑफ रेड एंड गोल्ड, विंड ने बोला लीव्स को कि अपने रेड एंड गोल्ड कलर के कपड़े पहन लो। क्या बोला? रेड एंड गोल्ड कलर के कपड़े अब पहन लो। फॉर समर इज गॉन एंड द डे इज ग्रो कोल्ड। क्या बोला? समर इज गॉन एंड द डे इज ग्रो कोल्ड, मतलब अब समर जा चुका है, अब दिन कैसे हो रहे हैं? ठंडे दिन कैसे हो रहे हैं? कोल्ड, मतलब विंटर सीजन आ रहा है। तो इस सीजन में लीव्स रेड और गोल्डन कलर के हो जाते हैं, इसलिए विंड बोल रहे हैं कि अपने रेड एंड गोल्डन कलर के कपड़े पहन के मेरे पास आ जाओ, अब विंटर सीजन आ गया है। सून एज द लीव्स हर्ड द विंड्स लाउड कॉल, डाउन दे केम फ्लटरिंग वन एंड ऑल, ओवर द ब्राउन फील्ड देन दे डांस्ड एंड फ्लू, सिंगिंग द सॉफ्ट लिटिल सॉन्ग्स दे न्यू। इसका मतलब क्या है? जैसे ही लीव्स को विंड की लाउड वॉइस सुनाई दी, वैसे ही जो लीव्स थी वो फ्लटरिंग मतलब आ जाना, नीचे आ जाना, मतलब नीचे गिर जाना, और हल्के से और जल्दी जल्दी नीचे को आ गए सारे लीव्स। किसकी आवाज़ सुनकर? विंड की आवाज़ सुनकर सारे एक साथ नीचे आ गए, मतलब टूट के सारे नीचे को आ गए। लाइक दिस, विंड की आवाज़ सुनकर ऐसे नीचे को गिरने लगे सारे, फ्लटरिंग मतलब सब एक साथ सारे नीचे गिरने लगे। किसकी आवाज़ सुनकर? विंड की आवाज़ सुनकर। ओवर द ब्राउन फील्ड देन दे डांस्ड एंड फ्लू, और वो ब्राउन फील्ड्स के ऊपर, जो ब्राउन कलर के फील्ड्स थी, तब बोला ओवर द ब्राउन फील्ड देन दे डांस्ड एंड फ्लू, मतलब उसके ऊपर उड़ती हुई और डांस उड़ती हुई करती हुई आई, सिंगिंग द सॉफ्ट लिटिल सॉन्ग्स दे, और अपने मनपसंद के गाने गाते हुए इधर उधर उड़ने लगी और डांस करने लगी। कौन? लीव्स। किसके साथ? विंड के साथ। तो ये थी आज हमारी द विंड पोयम, ठीक है? तो मैम आप इसको गाकर सुनाएगी। Come little leaves at the wind one day, come over the meadows with me and play, put on your dresses of red and gold, for summer is hot and the days grow cold, soon as the leaves heard the winds like gold, down they came fluttering one and all, over the brown field they danced and flew, singing the soft little songs they knew. तो ये थी आज हमारी
द विंड राइम। तो बच्चों आपको भी ये राइम लर्न करनी है, ठीक है बच्चों, बाय बाय।